दोस्तों नमस्कार। कि मैं कैलाश गोदारा जोधपुर से SLPS वेलनेस का डिस्ट्रीब्यूटर और हमारे साथ है मुकेश जी को अस्थमा की दिक्कत थी तो हमने उनको प्रोडक्ट दिया था 2 महीने पहले। तो अब मुकेश जी बताएंगे कि उनको क्या समस्या थी और ये प्रोडक्ट यूज करने से उनको क्या फायदा हुआ। तो मुकेश जी बताइए। जी, मेरे को अस्थमा की प्रॉब्लम थी 4 साल से और मेरे मित्र ने मेरे को बताया तो ये प्रोडक्ट आप लो, इससे आपको काफ़ी आराम होगा। आज 2 महीने मेरे को हो गए इसको लेते हुए। ये 3 प्रोडक्ट है, ये लिए मैंने। इससे मेरे को 70% आराम है और कोई तरह का साइड इफेक्ट नहीं है मेरे को। अच्छा, आपको ये अस्थमा की मुकेश जी दिक्कत कितने समय से थी? जी 4 साल से कम से कम। अच्छा, 4 साल में दवाएं वगैरह ली होगी? खूब दवाई ली से मैंने, अहमदाबाद से दवाई ली, जयपुर से ली, दिल्ली से ली, 2-3 ऑपरेशन भी करवाए छोटे मोटे, लेकिन मेरे को उससे फर्क कोई नहीं पड़ा। रिलीफ नहीं मिला? कुछ रिलीफ नहीं मिला। अच्छा, ये लेने से आपको भी बढ़िया फायदा हुआ? बहुत फायदा है सर। तो आप लोगों को इन प्रोडक्ट के बारे में क्या बोलना चाहिए? बिल्कुल बताता हूँ, ये फर्स्ट क्लास प्रोडक्ट है और सब लीजिए, इसमें कोई साइड इफेक्ट नहीं है। तो दोस्तों, इस प्रकार का बहुत ही सब जबरदस्त रिजल्ट आया अस्थमा का और मैं आप सभी से गुजारिश करूंगा ये प्रोडक्ट आप ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे और लोगों को फायदा दिलवाएं। लोगों का हेल्थ अच्छा होगा और हमारा एक ही मिशन है, हेल्दी इंडिया वेल्दी इंडिया। तो इस प्रोडक्ट के माध्यम से लोगों का स्वास्थ्य ठीक होगा। जय आयुर्वेदा, जय AWPL और जय MD साहब। थैंक यू। 1.5 मिनट। चलो कोई